تو پوائنٹس بھی ہیں اور کچھ کام کے پوائنٹس بھی ہیں. کچھ پوائنٹس یاد کریں گے, کچھ نہیں بھی کریں گے. بتا دیتا ہوں کون کون سے. سیکنڈ پوائنٹ پڑھو, دی کانسٹنٹ الفا 1/4 πε0 2πe²/ch از کالڈ فائن اسٹرکچر کانسٹنٹ, جس کی ویلو 1/137 ہے. مجھے نہیں معلوم یہ کہاں پر یوز ہونے والا ہے اس ٹائم. کبھی اگر کوئی کوشچن آ جائے گا تو کوشچن میں دیکھیں گے, بس یہ فیکٹ ہے, اس کو دیکھ لینا ایک بار. ویسے میرے کو لگتا نہیں ہے کہ 90.1% چانس ہے جو اس کے اوپر کوشچن آئے گا. نیکسٹ ہے, ان ٹرمز آف فائن اسٹرکچر کانسٹنٹ ویلوسٹی آف الیکٹران ان nth آربٹ از گیون بائی الفا سی آن این. الفا فائن اسٹرکچر کانسٹنٹ ہے, اور میں یہ بول رہا ہوں کہ آپ کو یہ یاد کرنے کی ضرورت اس لیے نہیں ہے کیونکہ ویلوسٹی کا نکالنے کا فارمولا ہمیں بھی آتا ہے. جو ہم نے تھیوری کی تھی اس میں ویلوسٹی بھی نکالی تھی, اس میں ریڈیس بھی نکالا تھا. اگر آپ کو وہ آتا ہے تو یہ یاد کرنے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے. نیکسٹ ہے, ٹی ون ٹی ٹو آر ٹائم پیریڈ آف الیکٹران ان آربٹ آف پرنسپل کوانٹم نمبر این ون اینڈ این ٹو, دین ٹی ون از پروپورشنل ٹو این ون کیوب, ٹی ٹو از پروپورشنل ٹو این کیوب اینڈ ٹو کیوب. ایکچولی میں اس میں کچھ ایسا اس کو لے گیا تھا, مجھے لگا کہ ریڈیس کے ساتھ ریلیشن ہے. اگر ریڈیس کے ساتھ ریلیشن ہوتا نا الیکٹران کے, تو کیپلر لا لگتا, ٹی اسکوائر از پروپورشنل ٹو آر کیوب. تو ایک دم این, یہ این ہے پرنسپل کوانٹم نمبر کے ساتھ ہے. اگر آپ اس کو چاہو تو پروو بھی کر سکتے ہو. تو ٹائم پیریڈ ہوتا ہے, ٹائم پیریڈ از اکول ٹو واٹ, 2πr/velocity v. آر ہم نے ڈرائیو کیا ہوا ہے, یاد ہے ہم نے ایٹم میں کیا تھا, ویلوسٹی بھی کی ہوئی ہے, تو وہاں سے یہ ریزلٹ آئے گا این کی فارم میں. تو این کیوب کی فارم میں آئے گا, آپ یاد کر لینا. T1/T2 = N1³/N2³. میں مین آپ کو ایک چیز دکھانا چاہتا ہوں جو کہ فارمولا نمبر 5 ہے اور فارمولا نمبر 6 ہے. آپ کی جتنی بھی کتابیں ہیں نا, وہ انرجی کا فارمولا جو ہم نے یاد کیا ہوا ہے وہ -13.6/N, ہم نے تو یہ یاد کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اس کے اندر اس انرجی کے فارمولے میں, یہ کس کے لیے فارمولا, ہائیڈروجن کے لیے پوائنٹ نمبر 1, ہائیڈروجن کے لیے nth شیل میں. اور اگر سپوز ہائیڈروجن نہ ہو, کوئی اور ایٹم ہو, تو فارمولا ول بیکم into z². یہ یاد رکھنا آپ نے, کسی اور ایٹم کے لیے دس ریزلٹ ول بی ملٹی پلائڈ بائی n². میں یہ فارمولا اس لیے دکھا رہا ہوں کیونکہ آپ کی جو بکس ہیں وہ انرجی کا فارمولا لکھتی ہیں, en از اکول ٹو مائنس ریڈبرگز کانسٹنٹ hc/n², وچ از فائنلی اکول ٹو -13.6/n² الیکٹرون. بات ایک ہی ہے, پر یاد رکھنا اگر کوئی کتاب انرجی کا فارمولا ایسے لکھے گی تو اس کی ویلیو ٹریٹ کی جائے گی 13.6 کے ساتھ. تو میرے حساب سے یہ فارمولا میں نے تو یاد کیا نہیں ہوا, میں اسی کے ساتھ اپنا کام کروں گا. بٹ اگر آپ کا کوئی سولوشن یا اگر آپ کی کوئی بک آر ایچ ایچ سی کے ساتھ کام کرتی ہے, آر ایچ سی, تو آپ سمجھ لینا کہ -13.6 کے ساتھ ہی جائے گا. ٹھیک ہے, صرف اس لیے بتا رہا ہوں کیونکہ کئی بکس ایسا کرتی ہیں. نیکسٹ ہے 9th نمبر دیکھنا. 10th نمبر, 10th کے اندر, if n is the quantum number of highest energy level involved in a transition, total number of separate lines emitted is what. جیسے مان لو یہ آپ کا شیل ہے, شیل کا نمبر 1 ہے, شیل کا نمبر 2 ہے, شیل کا نمبر 3 ہے, شیل کا نمبر 4 ہے, شیل اینڈ سو. مان لو آپ کا الیکٹرون یہاں سے جمپ کرتا ہے, تو کتنی ٹرانزیشنز ہو سکتی ہیں یہ آپ کو بتانے. تو ایک ٹرانزیشن n is equal to 4 سے n is equal to 3 کی, ایک ٹرانزیشن 4 سے 2 کی, ایک 4 سے 1 کی, ایسے ہی ہے. اور اگر کوئی الیکٹرون 3 پہ بیٹھا ہوئے تو اس کی ایک ٹرانزیشن یہ ہو سکتی ہے, ایک ٹرانزیشن یہ ہو سکتی ہے. کہنے کا مطلب کہ اس طریقے سے بہت سارے کمبینیشن بننے والے ہیں. تو اس میں ایک شارٹ کٹ گیون ہے کہ اگر آپ کا n is the quantum number of highest energy level involved in the transitions, then total number of spectral lines emitted is n into n minus 1 divided by 2. جب آپ کاؤنٹ کرو گے ایسے کمبینیشن کہ n is equal to 4 سے n is equal to 3, n is equal to 4 سے n is equal to 2, n is equal to 4 سے n is equal to 1, کاؤنٹ کرو گے ایسے بہت سارے کمبینیشن بنیں گے, 4 سے لے کے نیچے تک, 3 سے نیچے تک, 2 سے لے کے نیچے تک. جب کاؤنٹ کرو گے اس کا ایک شارٹ کٹ فارمولا ہے n into n minus 1 by 2. آج اس پر
आर्टिकल्स आएंगे, मैं आपको अप्लाई करके दिखाऊंगा कि क्वेश्चन करना कैसे है। ये पॉइंट भी क्लियर है, नंबर ऑफ ट्रांजिशन काउंट करके बताएगा। नेक्स्ट है इसी के नीचे, फॉर हाइड्रोजन लाइक एटम्स, फॉर हाइड्रोजन लाइक एटम्स के अंदर जो भी आपको फॉर्मूलाज गिवन है असाइनमेंट के अंदर चेक करते जाना, रेडियस ऑफ nth ऑर्बिट, स्पीड ऑफ nth ऑर्बिट और एनर्जी ऑफ nth ऑर्बिट, सारे डेरिवेशन हमने क्यों ही हैं, लेकिन ये हाइड्रोजन लाइक एटम्स है, हाइड्रोजन की तरह और भी एटम्स होते होंगे, तो इस सब रिजल्ट को किसने मल्टीप्लाई कर दिया भाई, z का स्क्वायर, ठीक है, z के स्क्वायर से मल्टीप्लाई। कोई डाउट इसमें, मतलब कोई भी जो फॉर्मूला हम करेंगे हाइड्रोजन के लिए वो z स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे, किसी भी एटम के लिए वो फॉर्मूला बन जाएगा। नेक्स्ट है फॉर्मूला देख लो, एनर्जी ऑफ रेडिएशंस एमिटेड, एनर्जी ऑफ रेडिएशन एमिटेड में कुछ भी नहीं करना यार, इसमें आप ये फॉर्मूला मत यूज करो, आप ऐसा यूज कर सकते हो माइनस 13.6 अपॉन एन स्क्वायर माइनस एन वन स्क्वायर माइनस माइनस 13.6 अपॉन एन टू स्क्वायर, मतलब अगर आप इन दोनों को माइनस करोगे यू विल फाइंड चेंज इन एनर्जी। अगर ट्रांजिशन हो रही है n इज इक्वल टू 1 और 2 के बीच में तो आप चेंज इन एनर्जी इसमें निकाल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक। तो ये जो फॉर्मूला है ना, ये जो आपकी असाइनमेंट में गिवन बड़ा सा फॉर्मूला देख रहे हो ना, पहला फॉर्मूला है राइट साइड पे, सबको दिख रहा है अपने असाइनमेंट में, तो वो आपको याद करने की जरूरत नहीं है। और ये किसी भी एटम के लिए, हाइड्रोजन के लिए नहीं है, तो एक काम करना इसको मल्टीप्लाई कर लेना भाई। हाँ, एनर्जी ऑफ रेडिएशन एमिटेड, क्योंकि जो रेडिएशन बाहर निकलेंगी उस वो कहाँ से आ रही है, लॉस इन एनर्जी, चेंज इन एनर्जी, और चेंज इन एनर्जी कहाँ से, जब इलेक्ट्रॉन जंप कर रहा है फ्रॉम एक शेल से दूसरे शेल। नेक्स्ट 12th फॉर्मूला तो एकदम क्लियर है, माइनस 13.6 अपॉन एन स्क्वायर इंटू जेड स्क्वायर अगर हाइड्रोजन लाइक एटम है। अगला फॉर्मूला भी क्लियर है, 1/λ निकालने का फॉर्मूला। आप ऐसा करो, आपके पास एनर्जी का निकालने का फॉर्मूला तो है ही ना, तो एनर्जी को लिख लो hc/λ। तो अगर किसी न्यूमेरिकल में लैम्डा की जरूरत पड़ी तो हम एनर्जी के फॉर्मूले से लैम्डा निकाल लेंगे, ठीक। मोहित क्लियर है, मोहित। नेक्स्ट है एक ना, इसके न्यूमेरिकल बहुत देखे गए हैं, प्रॉब्लम नंबर 13 पे आ जाओ। ये आपके सामने प्रॉब्लम नंबर 13 1/λ का फॉर्मूला आ गया, पॉइंट नंबर 13 पे 1/λ का फॉर्मूला दे रहे हैं ना आपको। इसमें एक वर्ड याद रखना, के अल्फा लाइन के लिए, कई बार न्यूमेरिकल आएगा के अल्फा लाइन के लिए सॉल्व करो, तो ये ना रेडिएशंस के नाम है, जब रेडिएशन नीचे गिरती है तो उन रेडिएशंस के नाम है, उनमें से एक रेडिएशन का नाम है के अल्फा। तो ये जो रेडिएशंस है इनके लिए आपको याद रखना पड़ेगा कि इनिशियल के अल्फा लाइन तब निकलती है जब आपका इलेक्ट्रॉन का ट्रांजिशन n इज इक्वल टू 2 से n इज इक्वल टू 1 पे होता है, n इज इक्वल टू 2 से n इज इक्वल टू 1 पे। और अगर आपका ट्रांजिशन 3 से 1 पे होता है तो उसको क्या बोलते हैं, के बीटा लाइन। मैं इसलिए आपको ये जान के बता रहा हूँ, अभी थोड़ी देर में इसका न्यूमेरिकल आएगा, वो बोलेगा के अल्फा लाइन के बीटा लाइन। आप पूछोगे सर ये क्या आ गया, रेडिएशन के नाम है, आपको याद रखना है, आपको किसी न्यूमेरिकल में गिवन नहीं होगा, आपको याद ही रखना पड़ेगा 2 से लेके 1 तक, 3 से लेके 1 तक, ठीक हो गया, ठीक। नेक्स्ट है, बस मोर देन सफिशिएंट है आज के लिए, ठीक। और चाहिए होगा तो मैं थ्योरी बीच में कराऊंगा, तब आज की थ्योरी से काम चल जाएगा। तो प्रॉब्लम नंबर आ जाओ, शुरू से आ जाओ, मॉडर्न असाइनमेंट नंबर 1। क्वेश्चन नंबर जो आपको सॉल्व करना है वो 8 है, पहले क्वेश्चन नंबर 8 पढ़ो।
क्या गिवन है, कैलकुलेट रेडियस ऑफ थर्ड्स बोहर्स ऑर्बिट। तो एक बोहर्स ऑर्बिट की बात कर रहा है, बोहर्स मॉडल फॉलो करना है और मुझे रेडियस निकालना है, और किसका, थर्ड बोहर्स ऑर्बिट का। थर्ड का मतलब एन की वैल्यू क्या पुट करनी है, 3 पुट करनी है। एंड क्या गिवन है और कौन सा एटम है, ये भी पढ़ना जरूरी है, कौन सा एटम है, हाइड्रोजन एटम है, ये भी जरूरी है। एंड एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन इन दैट ऑर्बिट आपको ये भी निकालना है। तो रेडियस का फॉर्मूला तो आप चेक कर लो, उसमें गिवन ही है। हाइड्रोजन का हमने क्लास में निकाला ही था फोर्स, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, सेंट्रीपेटल फोर्स से। तो आर की वैल्यू जैसे सीधी पुट कर ली, 4πε0 एन स्क्वायर एच स्क्वायर अपॉन 4π स्क्वायर एम इंटू ई का स्क्वायर, और सीधा सीधा यहाँ पर क्या पुट कर लिया, इनकी का 3। एक आंसर आ गया, मेथड डिस्कस करेंगे सिर्फ, कैलकुलेशन की हुई है इसमें, तो आप चेक कर लो। एक आंसर आ गया 4.777 एंगस्ट्रॉम। और एनर्जी का फॉर्मूला, जो इतना बड़ा फॉर्मूला क्यों यूज किया हुआ है, -13.6 एन स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट लगा लो सीधा, और एन की जगह क्या पुट कर लो, 3, सीधा आंसर आएगा। ठीक, हाइड्रोजन एटम के एन इक्वल टू 3 पर निकालना है ना, तो हाइड्रोजन एटम के लिए तो -13.6 अपॉन एन स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, तो जो फॉर्मूला आपके असाइनमेंट में गिवन है वो लगाने की जरूरत नहीं है। -13.6 अपॉन एन स्क्वायर से एन की जगह 3 पुट करोगे, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आंसर आएगा। जेड स्क्वायर करते हैं, सब कुछ जेड स्क्वायर से करना है। अगर कोई और एटम होगा वो बताओ ना, शॉर्टकट है, जेड स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर देते हैं। उसका प्रूफ में फिर आपको क्या करना पड़ेगा कि जो फोर्स है वो हाइड्रोजन जेड की फॉर्म में करना पड़ेगा ना, जेड इंटू ई इलेक्ट्रॉन होते हैं, जेड इंटू ई प्रोटोन होते हैं, जेड स्क्वायर आएगा वहां से, तो वो जेड स्क्वायर आना शुरू हो जाएगा। ठीक है यहाँ तक। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर जो आपने पढ़ना है, क्वेश्चन पढ़ो, नाइन्थ क्वेश्चन पढ़ो। कैलकुलेट लॉन्गेस्ट एंड शॉर्टेस्ट वेवलेंथ इन बाल्मर सीरीज ऑफ हाइड्रोजन एटम। अब इसके अंदर जो बाल्मर सीरीज है वो सेकेंड सीरीज है, जब फाइनल एन की वैल्यू क्या होती है, 2। जब इलेक्ट्रॉन हायर शेल से गिरता है अगर तो वो कहीं से भी गिरे और एन इज इक्वल टू 1 पे गिरे तो लेमन सीरीज है, और अगर एन इज इक्वल टू 2 पे गिरे तो वो, तो यानी कि फाइनली तो एन की वैल्यू, एनएफ की वैल्यू 2 होनी चाहिए। इसी क्वेश्चन को एक और फॉर्म में गिवन है, और कैलकुलेट वेवलेंथ ऑफ एच अल्फा लाइन, ये आपको याद करना पड़ेगा, स्टार आगे याद कर लो, एच अल्फा लाइन वैसे तो ब्रैकेट में गिवन है, फर्स्ट मेंबर ऑफ बाल्मर सीरीज। तो जो फर्स्ट मेंबर ऑफ बाल्मर सीरीज से रेडिएशन निकलती है उन रेडिएशन का नाम क्या होता है, एच अल्फा लाइन आपने नाम रखना है। तो अब फॉर्मूला 1 बाय लैम्डा का भी हमने देखा था रिडबर्ग्स कांस्टेंट की फॉर्म में, वैसे ही हमने थ्योरी में भी किया था, 1 बाय लैम्डा, लैम्डा इज इक्वल टू आर एच, 1 बाय एन एफ स्क्वायर माइनस 1 बाय एन आई स्क्वायर। ठीक है ना, तो बेसिकली हमने क्या किया, 1 बाय लैम्डा ये वैल्यू आर एच, क्योंकि ये बाल्मर सीरीज है तो फाइनली तो एन की वैल्यू 2 होगी होगी, और इनिशियली मैं कह नहीं सकता। ठीक हो गया। क्वेश्चन है इसमें कि आपको फर्स्ट मेंबर, अगर फर्स्ट मेंबर ऑफ एच अल्फा सीरीज की बात की जाए, पहली रेडिएशन कब निकलेंगी, जब इसकी वैल्यू क्या होगी, 3। फर्स्ट मेंबर का मतलब एन इज इक्वल टू 3, इससे ऊपर जाओगे तो सेकेंड मेंबर एन इज इक्वल टू 4, 5, 6 निकलनी शुरू हो गई। तो पहले मेंबर का मतलब एन की वैल्यू 3, 3 से लेके कहां पर रेडिएशन, इलेक्ट्रॉन गिरेगा 2 पे। यहां तक क्लियर है रवेश? ठीक हो गया यहां तक। दूसरी चीज, अब एक चीज याद रखना कि
एन इज इक्वल टू थ्री से लेके एन इज इक्वल टू टू में जो एनर्जी रेडिएट होगी वो क्या होने वाली है, मिनिमम। जंप इतना छोटा है तो एनर्जी तो कम ही छोड़ेगा, ये चीज क्लियर है। तो अगर इसमें एनर्जी मिनिमम है, एनर्जी की वैल्यू मिनिमम है, तो उस केस में फ्रीक्वेंसी की वैल्यू भी क्या होगी, मिनिमम होगी। एनर्जी मिनिमम है तो फ्रीक्वेंसी मिनिमम है, फ्रीक्वेंसी मिनिमम है तो लैम्डा की वैल्यू भी, लैम्डा की वैल्यू यहां पर क्या होगी, मैक्सिमम। क्योंकि क्वेश्चन में पूछा गया है कि मैक्सिमम वेवलेंथ निकालो या मिनिमम वेवलेंथ निकालो। मिनिमम वेवलेंथ कब आएगी, जब फ्रीक्वेंसी मैक्सिमम होगी। और मैक्सिमम वेवलेंथ कब आएगी, जब फ्रीक्वेंसी और एनर्जी मिनिमम। ठीक हो गया यादव, तो एक केस तो सॉल्व हो गया आपका, एन की वैल्यू थ्री पुट करके टू पुट करके यहां से लैम्डा की वैल्यू आ जाएगी, ये लैम्डा आपके पास क्या होगा, मैक्सिमम, मैक्सिमम लैम्डा आ गया। सेकेंड केस में अगर आपको मिनिमम लैम्डा निकालना है तो मिनिमम लैम्डा के लिए 1 बाय लैम्डा आर एच 1 बाय 2 का स्क्वायर माइनस 1 बाय एन आई का स्क्वायर। अब सोचो जंप बहुत बड़ी है, पता नहीं कहां से इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, अगर बहुत दूर से इलेक्ट्रॉन एन इक्वल टू 2 पे आ रहे हैं, इसका मतलब एनर्जी की वैल्यू उस केस में क्या होगी, और बहुत दूर का मतलब एन आई की वैल्यू क्या हो जाएगी उस केस में, इन्फिनिटी। इन्फिनिटी का मतलब ये फैक्टर क्या हो जाएगा, जीरो। ठीक है ना, यहां तक कोई डाउट किसी को इसमें? तो उस केस में अगर एन आई की वैल्यू इन्फिनिटी है तो ये जो लैम्डा आएगा वो ऑटोमेटिकली आपके पास क्या आएगा, मैक्सिमम, मिनिमम, मिनिमम, मिनिमम। तो या फिर ऐसे बोलना चाहिए कि फ्रीक्वेंसी की वैल्यू क्या आएगी, मैक्सिमम। और अगर फ्रीक्वेंसी पूछी जाए ना तो एच इन टू न्यू से आप फ्रीक्वेंसी भी निकाल सकते हो, पर क्योंकि हमें लैम्डा पूछा तो यस, तो सीधा लैम्डा का फॉर्मूला, सीधा लैम्डा निकालो तो लैम्डा ऑटोमेटिकली यहां पर क्या आएगा, मिनिमम। तो आइडिया क्लियर है ना कि अगर एनर्जी मैक्सिमम है तो लैम्डा मिनिमम है। तो अगर आपको मिनिमम और मैक्सिमम लैम्डा पूछे तो आप इस तरीके से निकाल सकते हो, एन की वैल्यू इन्फिनिटी और एन की वैल्यू थ्री से लेके। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेंथ क्वेश्चन पढ़ो एक बार, क्वेश्चन नंबर टेंथ।
देखो मेरी बात मानो, मेरी बात मानो, मैं आपसे ज्यादा एक्सपीरियंस हूँ, आप, मैं समझ सकता हूँ आप लोग ओवरलोड हो जाएगा थोड़ा सा, बट बात मानो, बात मानो यार, बात पता है, छोड़ यार, नहीं मन मानता तो रहने दे। पता क्या बात क्या है यार, दिवाली के चक्कर में 5-7 एब्सेंट रह जाते हैं, और सेमी कंडक्टर अगर मैंने, क्योंकि आज और कल तो सब आएंगे, चलो छोड़ो यार, ठीक है दिवाली के बाद ही कर देंगे फिर यार, नहीं खत्म होगा फिर एक्स्ट्रा क्लास लगानी पड़ेगी, वो मेरे को पता नहीं बता गया होगा, जाते हुए देखते हैं, छोड़ो फिर करो यार, ऐसी करो, छोड़ो जो चल रहा है चलने दो, छोड़ो मेरे को सोचते हैं तो फिर मंडे को लगा लेंगे सुबह 8:00 पे। पेपर वन प्लीज, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आप, क्वेश्चन नंबर 10, मंडे को जाते हुए सुबह डिस्कस, मंडे को लेंगे, जाते हुए डिस्कस करेंगे कितने बजे लगने, फिर मंडे को भी न्यूमेरिकल्स ही होंगे, इस असाइनमेंट को कंटिन्यू करेंगे। नेक्स्ट देखो, क्वेश्चन नंबर 10th है, अब प्लीज साइलेंस, आगे देखो जल्दी से, क्वेश्चन नंबर 10th है, इलेक्ट्रॉन इन हाइड्रोजन एटम मेक्स अ ट्रांजिशन n1 से n2 N1 and N2 principal quantum number of two states. Assume the Bohr model to be valid if the time period of electron in initial state is 8 times that in the final state. Ratio of N1 is to N2 निकालनी है। देखो अभी अभी हमने formula किया था, N1 N2 की जो ratio आएगी वो इसके proportional होगी T1 and T2 के। Discuss किया था कि T1 by T2 का जो formula है is equal to N1 cube by N2 cube quantum numbers के number के equal है, इसकी ratio निकालनी है, तो अगर इसकी ratio निकालनी है तो मेरे को इसकी ratio निकालनी पड़ेगी, इसकी ratio कैसे निकलेगी, time period की, time period क्या होता है, 2 by R upon V, V1 obviously first electron के लिए, और इसके लिए 2 by R upon V2, हमने R1 बड़ा सा फॉर्मूला किया हुआ है, हमने V1 का फॉर्मूला भी किया हुआ है, R2 और V2 भी किया हुआ है, क्या टाइम पीरियड सीधा नहीं बने, फिर करना क्या है, फिर खत्म हो गया, नहीं वो मैं देखा नहीं, ठीक है फिर, मुझे लगा शायद रेडियस वो गिवन होगा, ठीक है फिर तो काम खत्म हो गया, कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, कुछ करने की जरूरत नहीं है, अगर आपको इसकी रेशियो गिवन है तो यहाँ से N1:N2 की रेशियो आ जाएगी, फिर आपको ड्राइव तो जो मैं आपको बता रहा था, सुनो क्या गिवन है, देखो मेरी बात सुनो, साइलेंस प्लीज, देखो T1:T2 की रेशियो गिवन है तो आंसर आ जाएगा, अगर मेरी तरफ भूल जाओ तो 2πR/V को मत भूलना, अपने आप आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पढ़ना है 11th है, 11th क्वेश्चन में एनर्जी ऑफ एन इलेक्ट्रॉन इन एन एक्साइटेड स्टेट ऑफ हाइड्रोजन एटम इज गिवन -3.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एंड कैलकुलेट एंगुलर मोमेंटम ऑफ इलेक्ट्रॉन इन दैट स्टेट अकॉर्डिंग टू बोहर्स थ्योरी। तो आपको सबसे पहले एनर्जी गिवन है -3.4, तो पहले तो एनर्जी -3.4 को इक्वेट करो -13.6/N² के साथ, तो n की वैल्यू सॉल्व करोगे तो क्या आएगी 2, ठीक है, और जो एंगुलर मोमेंटम है mvr वो क्या होता है nh/2π, तो n की वैल्यू आपने क्या पुट कर देनी है 2, एंगुलर मोमेंटम आ जाएगा, ठीक, कोई डाउट इसमें, ओके। क्वेश्चन नंबर 12 पढ़ो, क्वेश्चन नंबर 12 में वेवलेंथ ऑफ फर्स्ट लाइन ऑफ लेमन सीरीज फॉर हाइड्रोजन इज आइडेंटिकल टू दैट ऑफ सेकेंड लाइन ऑफ बाल्मर सीरीज इन हाइड्रोजन लाइक आयन एक्स। अपनी कॉपी प्लीज ट्राई करना, इसे क्वेश्चन खुद ट्राई करो, तो कैलकुलेट एनर्जी ऑफ फर्स्ट 4 लेवल ऑफ एक्स, तो एक हाइड्रोजन की एनर्जी लेनी है, या हाइड्रोजन का क्या लेना है, लैम्डा लेना है, एक लैम्डा किसका लेना है, हाइड्रोजन लाइक एटम का लेना है, दोनों का लैम्डा को इक्वेट करना है, ट्राई करो एक बार, अल्टरनेट वाले बैच में आ सकते हैं अगर मैं बुलाऊं तो, नहीं वैसे कभी भी
दूसरे बैच में क्लैश नहीं है जिम, एक इनका क्लैश है जो आ नहीं सकते 5:30 से 7, आ नहीं सकते अगर मैं बुलाऊं किसी दिन तो, एक ठीक है फिर तो कोई दिक्कत नहीं। अगर टाइम एडजस्टमेंट भी करनी हो तो दूसरे बैच में आप थर्सडे को कैच कर सकते हो, जिनको मंडे की छुट्टी चाहिए तो ठीक है ना, अब मंडे छुट्टी पे जाओ दूसरे बैच में आ जाना थर्सडे को, फिर आप तो मंडे को ही आना। क्वेश्चन ट्राई कर ले, क्वेश्चन ट्राई कर ले, वैसे भी अब कुछ फील हो रहा है अब कुछ फॉर्म अर्थक्वेक को भी आएगा बेटे, ठीक फॉर्म फॉर्म निकल गया यानी कि तैयारी शुरू हो गई। यार प्लीज अपना काम कर सकते हो, बात मत करो, अपना काम करो, काम कर। शुभम शुभम पीछे बैठ जा, तो पीछे बैठ अच्छा तो क्या लवेश पीछे रह जा, अकेले बैठ पीछे जैसे आप पीछे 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 अकेले बैठो ना पीछे। ठीक अब देखो क्वेश्चन नंबर 12, जैसे आपकी इच्छा है ऑनलाइन देना है ऑनलाइन दे दो, ऑफलाइन देना है तो आपको किसी और सिटी में जाना पड़ेगा, अम्बाला कुरुक्षेत्र कुछ ऐसे नहीं, ऑनलाइन चंडीगढ़ मिल जाएगा नंबर मिले, अलग अलग डेट्स आती है ना ऑनलाइन की, तो अलग अलग डेट्स भी होता है ऑनलाइन, ऑनलाइन में सबका नंबर आएगा, डिफरेंट डिफरेंट डेज पे एयर ट्रिप का पेपर होगा, ठीक है सेट्स अलग हो गए। तो अब ये आप आपकी इच्छा है, आप सैंपल देख लेना एयर ट्रिप वालों का क्या सैंपल है, टाइमर का चक्कर ना हो बाकी सब ठीक है। ये ऑफलाइन में अगर तो टोटल टाइम देते हैं 3 घंटे का फिर तो चलो ठीक है, फिर तो आप पेज को आगे पीछे कर लो कोई प्रॉब्लम नहीं, पर अगर एक क्वेश्चन के ऊपर टाइम लगा हुआ है 2 मिनट का फिर थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, क्योंकि अगर 2 मिनट के अंदर ही क्वेश्चन सॉल्व करना है, कई बार यार क्वेश्चन 3 मिनट 4 मिनट ले लेता है, बड़ी मुश्किल से क्वेश्चन निकलते हैं और वो भी 5 मिनट में, कई बार 4 मिनट में निकले तो फिर मुश्किल हो जाती है थोड़ी सी, अदरवाइज और कोई प्रॉब्लम नहीं। वैसे मेरे हिसाब से तो टोटल टाइम होता है, आप आगे पीछे कर सकते हो लेकिन फिर भी कन्फर्म कर लेना टाइम था। सैंपल देंगे आपको, आपको सैंपल नेट पे मिलेगा इसका, तो आप सैंपल में देखना, अगर टाइमर है तो मैं ऑफलाइन ही ठीक रहेगा, फिर तो जरूरी आपने मतलब एक 3 घंटे के अंदर, कई बार ऐसा होता है केमिस्ट्री स्ट्रांग होती है, केमिस्ट्री में क्या होता है कि केमिस्ट्री बहुत जल्दी हो जाती है, मैथ्स और फिजिक्स में ज्यादा प्रॉब्लम होती है, खासकर फिजिक्स में, तो मैथ्स में तो ऐसा होता है क्वेश्चन अटक गया तो अटक गया, बैठे लोग 5 मिनट लेके कई क्वेश्चन 1 मिनट में निकल जाते हैं, तो वो टाइमर का बस चक्कर देख लेना, अदरवाइज कोई दिक्कत नहीं। तो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12, वेवलेंथ ऑफ फर्स्ट लाइन ऑफ लाइमन सीरीज, तो फर्स्ट लाइन का मतलब अगर 1/λ RH लाइमन सीरीज है तो इसका मतलब 1/n² 1/ni², पता नहीं कहां से इलेक्ट्रॉन गिरेगा लेकिन फाइनली 1 पे गिरेगा। तो अगर मुझे क्या निकालना है, फर्स्ट लाइन का मतलब पहली रेडिएशन कब निकलेगी, जब n की वैल्यू क्या होगी यहां पर 2 होगी, 2 से लेके 1 तक, तो ये मेरे पास लैम्डा 1 आ गया, तो लैम्डा 1 की वैल्यू गिवन है 4/3 RH। नेक्स्ट है इस सेम एज सेकेंड लाइन ऑफ पाल्मर सीरीज इन हाइड्रोजन लाइक एटम एक्स। अब सेकेंड लाइन का मतलब क्या है कि 1/λ इज इक्वल टू, क्योंकि हाइड्रोजन लाइक है तो यहां पर जेड का स्क्वायर 2 का स्क्वायर एन का स्क्वायर। अब क्योंकि सेकेंड लाइन है, फर्स्ट लाइन बाल्मर सीरीज की कब स्टार्ट होगी, जब एन की वैल्यू कितनी होगी, फर्स्ट लाइन 3
तीन से दो, लेकिन सेकेंड लाइन की बात कर रहे हैं तो एन की वैल्यू यहाँ पर चार। ठीक, कोई डाउट इसमें? तो इसमें लैम्डा टू आ गया, लैम्डा टू की वैल्यू भी आप निकाल लेना। फिर क्वेश्चन में गिवन है कि दोनों की वेवलेंथ लैम्डा वन इज इक्वल टू लैम्डा टू की वैल्यू क्या होगी, एग्जैक्टली सेम सेम होगी। तो यहाँ से जेड की वैल्यू आ गई आपके पास, मतलब आपको ये पता लग गया कि हाइड्रोजन लाइक एटम का जो एटॉमिक नंबर होगा वो टू होगा। ठीक होगा यहाँ तक। नेक्स्ट आपको निकालना क्या है, आपको इस क्वेश्चन में निकालना है कि अगर ये दोनों इक्वल हैं, ऑल्सो फाइंड कैलकुलेट एनर्जीज ऑफ फर्स्ट फोर लेवल ऑफ एक्स। फर्स्ट फोर लेवल ऑफ एक्स, एक्स मीन्स इसका जेड की वैल्यू कितनी है टू, तो एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, माइनस 13.6 अपॉन एन स्क्वायर इनटू जेड स्क्वायर। तो एन की वैल्यू पुट कर देना कितनी, 1, 2, 3, 4 निकल जाएंगे चार एनर्जी। ठीक हो गया यहां तक। नेक्स्ट मुझे इसमें क्या निकालना है, कुछ और भी निकालना है? मुझे इस क्वेश्चन में निकालना है कैलकुलेट एनर्जी ऑफ फर्स्ट फोर लेवल ऑफ एक्स, आल्सो फाइंड इट्स आयनाइजेशन पोटेंशियल। अब ये आयनाइजेशन पोटेंशियल कैसे निकलेगा, निकालना नहीं हो, निकालना पड़ेगा कैसे? ये जो भी आंसर आएगा एनर्जी का इस देखो, आयनाइजेशन पोटेंशियल क्या होता है पहले ये बताओ, आयंस बनाने के लिए जो एनर्जी रिक्वायर्ड है आउटर मोस्ट के लिए, तो आउटर मोस्ट क्या होगा, इन्फिनिटी होगा। चेंज एनर्जी निकालेंगे ना, फिर हम ऐसा करेंगे, अब हमें डिसाइड करना पड़ेगा। मान लो मैंने इलेक्ट्रॉन n इज इक्वल टू 1 से n इज इक्वल टू कहां निकालना है, इन्फिनिटी, या फिर n इज इक्वल टू 2 से इन्फिनिटी। चार केस बनेंगे, चलो एक ही केस करते हैं सॉल्व सिर्फ। तो इसमें एनर्जी का डिफरेंस निकालो, माइनस 13.6 अपॉन 1 स्क्वायर इनटू जेड स्क्वायर, और जेड की वैल्यू यहां पर कितनी है टू, माइनस 13.6 इन्फिनिटी स्क्वायर, ऑब्वियसली तो जीरो आ जाएगा, वही होता है बिल्कुल, क्योंकि मैक्सिमम जो एनर्जी का डिफरेंस है वो n इज इक्वल टू 1 और इन्फिनिटी मीन जीरो के बीच में होगा। तो इसको इसकी ये z की वैल्यू यहाँ पर 2 पुट कर लेना, तो दिस मस्ट बी इक्वल टू e टाइम्स v नॉट आ जाएगा। ठीक है ना, एनर्जी का डिफरेंस इज चार्ज इन टू पोटेंशियल, और ये जो पोटेंशियल होगा दिस इज नोन एज आयनाइजेशन पोटेंशियल। एनी डाउट, पॉइंट क्लियर है यहां तक? नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 14 पढ़ना। 14 ग्राउंड स्टेट इज एक्साइटेड बाई मीन्स ऑफ मोनोक्रोमेटिक रेडिएशन ऑफ वेवलेंथ गिवन, हाउ मेनी डिफरेंट लाइन्स आर पॉसिबल इन द रिजल्टिंग स्पेक्ट्रम, कैलकुलेट द लॉन्गेस्ट वेवलेंथ अमंग देम, यू मे अज्यूम द आयनाइजेशन एनर्जी ऑफ हाइड्रोजन इज 13.6। नहीं भी बताएगा तो भी
r square, और final energy क्या होनी चाहिए? Zero. तो minus 13.6 ही हुआ, तो कुछ भी नहीं हुआ, ठीक है ना? 13.6, हाँ, magnitude में 13.6, ठीक है. तो इसमें हाइड्रोजन एटम पे ही क्वेश्चन है, और आपको इसमें वेवलेंथ गिवन है. तो अगर वेवलेंथ गिवन है तो आपको निकालना क्या है इसमें, हाउ मेनी डिफरेंट लाइंस आर पॉसिबल. अब प्रॉब्लम ये है कि लाइंस तो मैं निकाल दूंगा, आपको इसमें लैम्डा इसने दे दिया, ठीक, लैम्डा की 975 एंगस्ट्रॉम है. अगर मैं इसमें, हाँ, दो तरीके हैं, या तो वन बाय लैम्डा निकाल लो, वहां से यहां से निकाल लो एन का, क्योंकि आपको एन चाहिए. या ये भी ठीक कर रहे हैं, इसमें वो एनर्जी डिफरेंस ले लिया इसमें, तो जैसे आपको ठीक लगे. तो इसमें लैम्डा आपको मालूम है, लैम्डा से किसकी वैल्यू आ जाएगी, एनर्जी की. लैम्डा से एनर्जी की वैल्यू आ जाएगी, और एनर्जी की वैल्यू कितनी आ गई, 12.73 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इक्वेशन नंबर वन. अब आप एक काम करो कि जो भी एनर्जी की जो वैल्यू है, दिस एनर्जी, जो भी ये एनर्जी आएगी, मस्ट बी इक्वल टू -13.6 वन स्क्वायर -13.6 अपॉन एन का स्क्वायर. वैसे शायद मैंने उल्टा माइनस कर दिया, बट चलो, इन एनी केस आपको मैग्नीट्यूड लेना है इसमें, क्योंकि एन की वैल्यू बड़ी होगी ना, एन की वैल्यू बड़ी होगी, वंस 2, 3, 4 पता नहीं कितनी होगी. चलो, इन एनी केस एनर्जी आपको पता है, आप लैम्डा से एनर्जी तो निकाल ही लोगे, ठीक, लैम्डा से एनर्जी निकाल लोगे ना, इक्वेशन गिवन है एचसी बाय लैम्डा. तो इसमें एचसी बाय लैम्डा से एनर्जी आ गई. इतनी एनर्जी, ये लैम्डा पता है किसकी गिवन है, कि जब कोई इलेक्ट्रॉन जंप करता है फ्रॉम किसी शेल से किसी शेल पे, और कौन सा शेल पे, वन शेल पे, क्योंकि इसमें आयनाइजेशन के फॉर्म में एनर्जी गिवन है. आयनाइजेशन तब होती है जब एन की वैल्यू क्या होती है, वन से इन्फिनिटी, ठीक हो गया. तो किसी इलेक्ट्रॉन से कोई इलेक्ट्रॉन जंप कर रहा है किसी शेल से किसी शेल पे, तो रेडिएशन रिलीज करेगा ऑफ लैम्डा. तो आपने क्या किया, उन एनर्जी का डिफरेंस इज इक्वल टू कितना, एचसी बाय लैम्डा. तो यहां से आपका इलेक्ट्रॉन कहां पे गिर रहा है, वन पे, तो आपको ये पता लग गया इलेक्ट्रॉन गिरा कहां से था. तो इलेक्ट्रॉन फाइनली कहां से गिरा है, इलेक्ट्रॉन गिरा है एन की वैल्यू जब सॉल्व करते हो तो कितनी आ रही है, 4. आइडिया क्लियर है यहां तक? तो फोर्थ शेल से गिरा है. अब फोर्थ शेल से कैसे गिर सकता है, फोर्थ शेल से अगर कोई इलेक्ट्रॉन नीचे गिरता है, और गिरना कहां पर है, एट एन इज इक्वल टू वन. तो इसमें सोचो ना कितने कॉम्बिनेशन बनेंगे, इसमें बनाए भी हुए हैं. देखो, n इज इक्वल टू 4 से लेके n इज इक्वल टू 1 तक, n इज इक्वल टू 4 से लेके n इज इक्वल टू 2 तक, n इज इक्वल टू 4 से लेके n इज इक्वल टू 1 तक हो गया, 2 तक हो गया, 3 तक हो गया, फिर n इज इक्वल टू 3 से लेके n इज इक्वल टू 2 तक, सारे कॉम्बिनेशन ले लिए. पर आपको ये डायग्राम से सारे कॉम्बिनेशन बनाने की जरूरत नहीं है, जो डायग्राम बना हुआ है. आप सीधा फॉर्मूला यूज करो, n इंटू n माइनस 1 डिवाइडेड बाई, पूरे कॉम्बिनेशन आ जाएंगे यहां से. तो जब आप इसको यूज करोगे, n की वैल्यू 4 के साथ, तो आंसर आएगा 6. यानी कि ऐसी 6 ट्रांजिशंस पॉसिबल हैं 4 से लेके 1 तक के बीच में. तो ये भी आंसर आ गया. तो ये वैल्यू 6 आ गई. हाउ मेनी डिफरेंट लाइंस आर पॉसिबल, तो 6 लाइंस पॉसिबल है, जितनी ट्रांजिशंस हैं उतनी लाइंस पॉसिबल हैं. कैलकुलेट लॉन्गेस्ट वेवलेंथ अमंग देम, वेवलेंथ मैक्सिमम तब होगी जब एनर्जी मिनिमम होगी. और एनर्जी मिनिमम कब होगी, जब आपके पास इसमें क्या केस है, एन इज इक्वल टू 4 भी है, एन इज इक्वल टू 3 भी है, एन इज इक्वल टू 2 भी है, एन इज इक्वल टू 1 भी है. तो एक तो तरीका है कि यहां से लेके यहां तक एनर्जी का डिफरेंस निकाल लें. ये मत निकालो, आप ये डिफरेंस निकालो, क्योंकि 4 और 3 का डिफरेंस हमेशा क्या होगा, इसमें मिनिमम होगा. आपको लैम्डा मैक्सिमम निकालना है क्या, ठीक. तो जब एनर्जी का डिफरेंस मिनिमम होगा, तो लैम्डा की वैल्यू अपने आप क्या आएगी, मैक्सिमम. तो आप इस एनर्जी का मिनिमम डिफरेंस निकालो, -13.6 अपॉन 4 का स्क्वायर -13.6 अपॉन 3 का स्क्वायर. दिस मस्ट बी इक्वल टू व्हाट, दिस मस्ट बी इक्वल टू एचसी बाय लैम्डा डैश. लैम्डा डैश निकाल लेना. तो ये एनर्जी का डिफरेंस, क्योंकि क्या आ रहा है, मिनिमम, तो लैम्डा की वैल्यू ऑटोमेटिकली क्या आ जाएगी आपके पास, मैक्सिमम. पॉइंट क्लियर, आइडिया क्लियर है. आप ये देख लो कि अगर ये रिसेंटली, बहुत पुराने नहीं है ये, अभी 2-4 साल के अगर आईआईटी के आए हुए क्वेश्चंस हैं, तो एआई ट्रिपली क्या देगी, इतना नीचे लेवल होगा एआई ट्रिपली का.
जैसे एक क्वेश्चन ये हो गया, एटम ड्यूअल नेचर सारों के अंदर है, ऐसा कुछ नहीं है। अगर तुम ये सोच रहे हो ना, अच्छा तुम्हें प्लस वन की भी टेंशन हो रही है साथ में, क्यों टेंशन ले रहे हो यार? धीरे धीरे करके सब कुछ ठीक हो जाएगा, आ जाएगी। दो महीने के अंदर जब प्लस वन स्टार्ट होगी ना, सो जब प्लस वन स्टार्ट होगी ना, बहुत अलग तरीके से होगी। कॉम्पिटिशन बैच है, ये वैसे नहीं होती होती कि टॉर्क की डाइवेशन करते हैं और पहले हम पहले चक्का बनाएंगे फिर चक्का चलाएंगे। यहाँ तो बने बनाए चक्के आएंगे और बने बनाए चलने शुरू हो जाएंगे। बात समझ में आई? कंपटीशन बैच में कोई थ्योरी इस तरीके से नहीं होती कि कहाँ से आया। ये होता है कि सीधा जो क्वेश्चन आया उसका क्या कॉन्सेप्ट है और वो करने के बाद सीधा क्वेश्चन। मतलब आज अगर मैंने आपको थ्योरी करवा दी ना, तो कल आप सीधा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पे जंप कर सकते हो, इसलिए टेंशन लेने की जरूरत नहीं। हाँ, आपके दम पे डिपेंड करता है पढ़ते कितना हो। अगर उसमें शक है तो देखो फिर रिजल्ट की कोई गारंटी नहीं है। आप अपना फुल ट्राई करो, आपकी पक्का अच्छी सीट मिल जाएगी आपको। अरे बहुत बहुत चलता है जो इन दो महीने के अंदर एकदम पलट के रख देगी एकदम अपने रिजल्ट को। बहुत बहुत चलता है, आप देखना, क्योंकि आखिरी लैप है ना, इसके बाद आप जितनी जान लगा सकते इसमें लगा लेना। अभी तो यार सिर्फ प्लस टू कर ले, प्लस वन ही टच कर ले। प्लस वन मैं इसलिए प्लस वन मना करता हूँ क्योंकि जब मैं अगर प्लस वन हाँ कर दूँ तो आप लोग प्लस वन हाँ करना शुरू कर दोगे, कुछ कुछ प्लस टू अफेक्ट हो जाएगी। अब ये चैप्टर रोज ही रोज एक चैप्टर खत्म हो रहा है। आप इस अगर जब प्लस वन स्टार्ट होगी फिर आपको इसकी टेंशन हो जाएगी कि हमें सेमी कंडक्टर नहीं आता, हमें ड्यूल नेचर नहीं आता। अभी तो फिर भी छोटे चैप्टर है, सेमी कंडक्टर जब करोगे ना आप देखना आपको कैसा लगेगा। सेमी कंडक्टर करके अलग ही एक्सपीरियंस है, अलग ही दुनिया का चैप्टर है, पता है? आपको समझ आ जाएगा मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। जिसे मैंने आपका पहला टेस्ट ले लिया ना सेमीकंडक्टर में, आपको पता लग जाएगा कि थ्योरी याद कैसे करते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ो, क्वेश्चन नंबर अब आप करो 16th कर लो, 16th करो, पढ़ो 16th क्वेश्चन। मतलब अगले 15 दिन बहुत क्रूशियल है, बहुत तेजी से सिलेबस निकलता है। इसलिए नहीं कि मैं तो नॉर्मल उतना ही देर पढ़ाऊंगा, थ्योरी बहुत ज्यादा है। मैं आधा घंटा बोलूंगा आपके 10 पेज तैयार हो जाएगी याद करने के लिए। 10 पेज अभी कम से कम 150-200 पेज से ज्यादा की थ्योरी पड़ी है जो कि 15 लेक्चर में कवर होगी। सर जी मेरी असाइनमेंट नहीं, आपकी टेक्स्ट बुक उसकी प्रदीप की, मेरी असाइनमेंट कुछ नहीं है क्योंकि पिछले चैप्टर बहुत थ्योरेटिकल है। Question है 16th, that is stopping potential for a photoelectron emitted from a metal surface of work function is given. The work function is given, kitna 1.7 electron volt. So, this stopping potential, 10.4 volt is stopping potential. Find wavelength of radiation used and also identify energy level in hydrogen atom which will emit this wavelength. तो पहले लैम्डा निकाल लेते हैं। मैंने जो फॉर्मूला करवाया था वो क्या था, एच सी बाय लैम्डा, लैम्डा निकालने इज वर्क फंक्शन प्लस हाफ एम वी स्क्वायर। क्या मैं हाफ एम वी स्क्वायर की जगह ई वी नॉट यूज कर सकता हूँ? हाफ एम वी स्क्वायर स्टॉपिंग पोटेंशियल के फॉर्म में यूज कर लें, गिवन है, मालूम है, ये भी गिवन है, ये भी मालूम है, लैम्डा आ गया, ठीक हो गया, यहाँ तक लैम्डा की वैल्यू आ गई। नेक्स्ट है, आपको नेक्स्ट पार्ट में निकालना है एनर्जी लेवल इन हाइड्रोजन एटम जो कॉरस्पॉन्ड करेगा इसके साथ। अब क्योंकि शेल्स अलग अलग शेल में से इलेक्ट्रॉन गिरेगा, जब अलग अलग शेल में से इलेक्ट्रॉन गिरेगा तो आपको यह बताना है हाइड्रोजन में गिरने दो इलेक्ट्रॉन को नीचे, कहां से कहां ये मुझे पता नहीं। जैसे n = 2 से n = 1, जैसे n = 3 से n = 1, n is equal to 4 से n is equal to 2, मालूम नहीं क्या। इतना पता है कि जब भी वो नीचे गिरेगा उसका लैम्डा ये आना चाहिए, ये बोला ना, which will correspond to this lambda। तो इसके लिए मैंने क्या किया, इसमें आपको ये बताना है कि आपकी जो वेवलेंथ आई है, वैसे तो देखो इसमें फैक्ट लिखा हुआ है
जब ये आंसर निकाल रहे हैं ना 1025.6 एंगस्ट्रॉम, देखो जरा अपने असाइनमेंट में लिखा हुआ है ना 1025.6 एंगस्ट्रॉम, ठीक। आगे देखो इसमें फैक्ट लगा दिया, रेडिएशन ऑफ वेवलेंथ 1025.6 एंगस्ट्रॉम लाइज इन अल्ट्रा वायलेट रीजन, द ओनली स्पेक्ट्रल लाइन ऑफ हाइड्रोजन एटम लाइंग इन यूवी रीजन इज लाइमा सीरीज। अब देखो, अब जिसको ये पता नहीं होगा कि ये जो रेंज है ये अल्ट्रा वायलेट की रेंज है, वो आगे क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर सकता, ठीक है ना। तो अब ये रेंज कहां से याद होगी, ये आपकी जो ईएम वेव थी ना उसका चार्ट है, ये ईएम वेव का याद है कि यहाँ। अब एक काम करना, एनसीईआरटी की बुक में ना इसका ईएम वेव में एक बड़ा सा चार्ट बना हुआ है, उसमें बताया हुआ है कि अल्ट्रा वायलेट रीजन का ये रेंज है, इंफ्रारेड की ये रेंज है, वो आपको एक बार देखनी पड़ेगी। तो अगर ये अल्ट्रा वायलेट की रेंज है, ये हमने क्लास में डिस्कस किया था कि जो अल्ट्रा वायलेट की रेंज है वो हमेशा लाइमन सीरीज ही निकालती है, बाकी तो अलग सीरीज निकालती है। तो इसमें अल्ट्रा वायलेट की अगर लाइमन सीरीज है तो यानी कि फाइनल एन की वैल्यू शुड बी 1, बस आंसर आ गया। क्योंकि आपके पास लैम्डा तो था ही, लैम्डा से एच सी बाय लैम्डा आ गया, एच सी बाय लैम्डा इज इक्वल टू व्हाट, -13.6 अपॉन एन स्क्वायर -13.6 अपॉन 1 स्क्वायर, ठीक है। हम अपना अपना फॉर्मूला, एनर्जी का फॉर्मूला लगा लेते हैं, जरूरी लैम्डा का लगाना है, ये चीज क्लियर है, एन निकाल लेना। एन आई स्क्वायर 8.8 आ गया, ढाई तो शेल नंबर नहीं होता ना, मतलब 2 तो क्रॉस कर गया ना, इतनी एनर्जी थी। हाँ, अब दोनों चीजें हो सकती हैं यार, बीच में तो रहेगा नहीं, तो इसमें इसमें 2 से तो ऊपर ही जाएगा। देखो वो कह रहा है कि जब हम सॉल्व कर रहे हैं ni स्क्वायर इक्वल टू 8.8 आ गया ना, तो ni की वैल्यू कह रहा है 2 पॉइंट समथिंग आ रही है, तो 2 आंसर आना चाहिए। एक्चुअली नियरेस्ट होल नंबर लिखा उसने, नियरेस्ट होल नंबर समझते हो, ढाई से ऊपर टप गया फिर तो 3 आ गया, 2.3 रह गया तो 2 आ गया, राउंड ऑफ करने को कह रहे हैं, मालूम नहीं 2.5 तो क्वेश्चन ही आएगा, फिर आपकी मर्जी है। फिर नहीं, वो कह रही है कि अगर मान लो ऊपर से नीचे आ रहे हैं, तो ऊपर से यानी कि ढाई से तो ऊपर ही आ रहे हैं, तो वो 3 ही होगा। वैसे यार साफ साफ लिखा हुआ है कि नियरेस्ट होल नंबर लेना है, अब आप खुद लगा लेना 2.3 है पर 2 लेना है, 2.8 आ गया 3 ले लेना, ठीक। और अगर 2.5 आएगा, क्यों 9 का अंडर रूट क्या है, अप्रोक्सीमेटली तो निकालोगे यार, यार सब्जेक्टिव पेपर आया हुआ है, ऐसे कैसे नहीं होगा यार। जब कोई क्वेश्चन डालता है ना कुणाल, इस तरीके से नहीं डालता होता, ये आईआईटी के बंदे हैं, ये इतना नहीं डालते होते, उनको सब पता होता है कि पेपर सॉल्व करते हैं वो खुद बैठ के। हाँ वो पहले, हाँ समझ गया ना मेरी बात, वो इतने पागल नहीं है कि बच्चे को ऐसे फंसा दे और आईआईटी से बाहर निकाल दे कि इसको तो यार लॉजिक आता था, 8.8 की वजह से रह गया, इतना नहीं होगा, उसकी चिंता ना करें यार, ये छोटी बातें। अभी बड़ी बात करते हैं, कॉन्सेप्ट पे डिस्कस करते हैं। मैं तो कहता हूँ अगर पेपर में कॉन्सेप्ट ही पता हो ना आईआईटी के पेपर में, सबसे बड़ी बात हो गई, यही बहुत बड़ी बात है। कैलकुलेशन की वजह से बच्चे रहते नहीं है, मुझे इतना पता है। अभी नेक्स्ट आप क्वेश्चन करो, नहीं ये एनर्जी लेवल पे बहुत सारे क्वेश्चन हो गए, थोड़ा सा एक चेंज करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड असाइनमेंट का क्वेश्चन नंबर 2 करो, काउंट रेट मीटर वाला, काउंट रेट मीटर क्वेश्चन नंबर 2, क्वेश्चन नंबर 2 सेकंड असाइनमेंट का क्वेश्चन नंबर 2।
लेंस फॉर्मूला लिया है, लेंस फॉर्मूला लिया, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट का लिया मैंने आपका, ले लिया मैंने ऑप्टिकल, चलो फिर तो ठीक है, बराबर हो गया होगा फिर, चलो कोई बात नहीं। देखो क्वेश्चन है काउंट रेट मीटर, काउंट रेट मीटर एक ऐसा मीटर है जो कितने एटम डिसइंटीग्रेट हो रहे हैं उसका काउंट बताएगा, टूटेंगे एटम, एक ही बात है यार, नंबर ऑफ टोटल एटम पता है तो वहां से बता देगा। टू मेजर एक्टिविटी ऑफ अ गिवन सैंपल, एक्टिविटी मतलब कितना चल रही है एक्टिविटी, एक्टिविटी का मतलब होता है कितने खर्च हो रहे हैं, और रेट तो खर्चने का होता है ना, जो खर्चा हो रहा है डीएन बाई डी टी वही रेट है, तो डीएन बाई डी टी बताएगा, लेकिन डीएन बाई डी टी माइनस डीएन बाई डी टी, तो माइनस जो डीएन बाई डी टी होता है वो किसके इक्वल होता है, लैम्डा टाइम्स एन, नंबर ऑफ जो एटम लेफ्ट है उसके इक्वल है। तो याद रखना ये तो 101%, इसके ऊपर तो क्वेश्चन आना ही आना है ना कॉम्पिटिशन में, किसके ऊपर, एक्टिविटी के ऊपर, एक्टिविटी। तो जो एक्टिविटी है क्वेश्चन में कहा गया है काउंट रेट मीटर इज यूज टू मेजर एक्टिविटी ऑफ अ गिवन सैंपल एट वन इंस्टेंट, मीटर शोज 4750 काउंट्स पर मिनट, काउंट्स पर मिनट, कितना खर्चा हो रहा है, कितने एटम टूटे पर मिनट, 5 मिनट्स लेटर इट शोज 2700 काउंट्स पर मीटर, फाइंड दी डीके कांस्टेंट की वैल्यू आपको बतानी है। पहले तो ये सुन लो कि ये टर्म एक्टिविटी होती है, और अगर ये एक्टिविटी है तो ये टर्म भी एक्टिविटी ही है, ठीक हो गया। और आपकी बुक्स एक्टिविटी को आर से रिप्रेजेंट करती है, एक्टिविटी इज लैम्डा है, ये भी याद रखना, अगर कोई न्यूमेरिकल सॉल्व होगा तो एक्टिविटी आर इज इक्वल टू लैम्डा इनटू एन। तो स्टार्ट करते हैं, पहला केस बना के दिया हुआ है एट एक तो टाइम टी इज इक्वल टू जीरो है, तो आर की वैल्यू 4750 मतलब पहले एक्टिविटी है ये 4750 है, तो इसका मतलब मैं ऐसे कर लेता हूँ ये लैम्डा इनटू एन नॉट है, शुरू में एट टाइम टी इज इक्वल टू जीरो, थोड़ी देर के बाद एक्टिविटी यानी कि आर की वैल्यू कितनी रह गई 2700, इट मीन लैम्डा इनटू एन की वैल्यू 2700, इन दोनों को डिवाइड कर लो 4750 2700, तो डिवाइड करने के बाद आपके पास रेशियो आ जाएगी एन नॉट बाय एन, तो एन नॉट बाय एन की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास 1.76। क्या निकालना है आपको, निकालना है फाइंड द टीके कांस्टेंट यानी कि लैम्डा की वैल्यू निकालनी है। अब ये एन नॉट से मेरे एटम कितने हो गए एन, कितनी देर में, इन टाइम 5 मिनट में, टाइम 0 टी इक्वल टू 0 से टी 5 मिनट तक ये ऐसा हुआ, और एन की वैल्यू लेफ्ट क्या होती है एन नॉट ई रेज टू पावर माइनस लैम्डा टी, एन की जगह क्या पुट करेंगे जो हमने निकाला 1.7 नहीं एन नॉट डिवाइडेड बाय, क्योंकि अभी हमने जो रेशियो निकाली है वो क्या निकाली है एन नॉट बाय एन इज 1. ठीक है, तो एन की जगह क्या पुट करेंगे एन नॉट 1.76 इज इक्वल टू एन नॉट ई रेज टू पावर माइनस लैम्डा इन टू टाइम की जगह क्या पुट करेंगे 5 मिनट, सेकेंड सेकंड में कन्वर्ट कर लेना क्या जाएगा। वैसे अगर तो पर मिनट चल रहा है तो जरूरत नहीं है, अगर पर सेकंड, वैसे नॉर्मली सेकंड में करोगे तो ज्यादा बेटर है, ऑप्शन के हिसाब से बता तो रहा हूं ना, मतलब टाइम कुछ भी पुट करेंगे आंसर सेम आएगा, ऐसा कैसे मैथ्स है यार, अगर तो 300 पुट करेगा टाइम की जगह और 5 पुट करेगा आंसर सेम कैसे आएगा एक्सपोनेंट का, अगर मैं एक्सपोनेंशियल लैम्डा इंटू 5 पुट कर रहा हूँ, एक बार लैम्डा इंटू सपोज 300 पुट कर रहा हूँ, आंसर में लैम्डा में चेंज तो आएगा, पर मिनट देखो ना इस क्वेश्चन में, देखो चेक करो साइलेंस एक मिनट प्लीज, इस क्वेश्चन में जो आपका लैम्डा आएगा अगर तो मिनट्स में पुट कर रहे हो तो पर मिनट आ जाएगा, अगर पर सेकंड पुट कर रहे हो तो पर सेकंड आएगा, बट कोई बात नहीं, वो अगर आपने एंड में कन्वर्ट करना है 60 से सॉल्व करके तो चाहे पर मिनट निकालो चाहे पर सेकंड निकालो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो एक तो लैम्डा आ गया,
और फिर बी पार्ट में क्या निकालना है, फाइंड दी हाफ लाइफ पीरियड। हाफ लाइफ पीरियड का फॉर्मूला सबको पता ही है, 0.693 अपॉन लैम्डा। तो यहाँ से वैल्यू निकाल लेना और आपके पास किसकी वैल्यू आ जाएगी, हाफ। पॉइंट क्लियर है यहाँ तक? नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन तो एक्सपर्ट क्लास में करना पड़ेगा या नेक्स्ट टाइम देखेंगे। इस एक्टिविटी के ऊपर एक और क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन पढ़ना, क्वेश्चन नंबर सेवन टू का। क्वेश्चन नंबर सेवन देखो, नहीं तो फिर मंडे तो है ही है, मंडे तो फिर है ही है।
इफ मास ऑफ डॉटर न्यूक्लियस इज गिवन एंड दैट ऑफ एल्फा पार्टिकल इज गिवन सो फाइंड द टोटल काइनेटिक एनर्जी इन द फाइनल स्टेट हेंस ऑब्टेन द मास ऑफ द पेरेंट न्यूक्लियस इन एएमयू. क्या हो रहा है एक्सपेरिमेंट में, इसमें कि एक डीके हो रहा है. डीके होने में पहले कोई पार्टिकल रेस्ट पे था, एक्सप्लोजन हो गया, दो टुकड़े निकल गए. जब दो टुकड़े निकलते हैं, जैसे हम ये लॉज ऑफ मोशन में करेंगे कि मोमेंटम कंजर्वेशन होता है, तो जब भी एक बॉम्ब पड़ा हुआ है रेस्ट पे, इसके दो टुकड़े हो गए अगर, एक इधर जाएगा एम वन विद वी वन, तो दूसरे को ऑपोजिट ही जाना पड़ेगा एम टू विद वी टू, सच दैट एम वन वी वन इज एम टू वी टू. ठीक, तो अभी आप लगा के चलोगे मोमेंटम कंजर्वेशन का क्वेश्चन है. और इसमें आपको करना क्या है कि जो मासेस गिवन है, फाइंड द टोटल काइनेटिक एनर्जी इन द फाइनल स्टेट. टोटल काइनेटिक एनर्जी क्या होगी? अब दो तरीके हैं काइनेटिक एनर्जी निकालने के, एक हाफ एम वन वी वन स्क्वायर, या फिर इसमें जैसे यूज किया हुआ है एनर्जी इज इक्वल टू पी स्क्वायर डिवाइडेड बाय 2m. पी इसलिए क्योंकि मोमेंटम की वैल्यू दोनों के लिए क्या रहेगी, सेम. तो दो टुकड़े जो निकलेंगे, जो दो पीसेस निकल रहे हैं, उनकी आपको टोटल काइनेटिक एनर्जी बतानी है क्या होगी. तो क्या होगी काइनेटिक एनर्जी? फर्स्ट पीस की एनर्जी प्लस सेकेंड पीस की एनर्जी. तो फर्स्ट पीस की एनर्जी इज पी वन स्क्वायर, पी वन की जगह पी ले लो, हार्डली मैटर्स क्योंकि इसमें सेम है. पी स्क्वायर डिवाइडेड बाय 2m1, और सेकेंड पार्टिकल के लिए पी स्क्वायर डिवाइडेड बाय 2m2. ठीक है यहां तक? तो पी स्क्वायर डिवाइडेड बाय 2m1, पी स्क्वायर डिवाइडेड बाय 2m2. तो मेरे को पी तो निकालना पड़ेगा, और पी कैसे निकलेगा? पी विल बी इक्वल टू व्हाट? एच बाय लैम्डा. पार्टिकल मूव कर रहे हैं ना, तो पार्टिकल अगर मूव कर रहे हैं तो पी इज इक्वल टू एच बाय लैम्डा. लैम्डा की वैल्यू गिवन है, चेक करो, गिवन है. अगर लैम्डा की वैल्यू गिवन है, अगर लैम्डा की वैल्यू गिवन है, तो एच बाय लैम्डा से किसकी वैल्यू आ गई? पी की. मासेस आपको गिवन है, वो ना इसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा. आपको मासेस किसमें गिवन है? एएमयू में. आपको किसमें कन्वर्ट करने पड़ेंगे? केजी में. केजी में, ठीक. तो एएमयू से केजी का रिलेशन हमने किया था. नहीं, प्रॉब्लम ये है फिर. अच्छा ठीक है, मत करो, एएमयू पुट कर लो, फिर एनर्जी के यूनिट्स बताओ क्या होंगे. वो कह रहा है कि मास को एएमयू में रखो, तो मैं कह रहा रख लो, ये लो, तो एनर्जी के यूनिट्स बताओ फिर क्या होंगे. जूल तो नहीं होंगे ना, पता नहीं, मोमेंटम स्क्वायर अपॉन एएमयू समथिंग. तो इट्स बेटर कि स्टैंडर्ड उस यूनिट्स में काम किए जाएं. तो मास को कन्वर्ट कर लेना है केजी में, मोमेंटम तो ऑलरेडी आपका ऐसे यूनिट्स में चल रहा है, तो आंसर जूल में ही आएगा. एनर्जी का आंसर फिर जूल में आएगा. ठीक है ना यहाँ तक? तो यहाँ से ऐड करोगे एनर्जी की वैल्यू आ जाएगी. और एक और चीज इसमें निकालनी है कि फाइंड द टोटल काइनेटिक एनर्जी इन फाइनल स्टेट हेंस ऑब्टेन द मास ऑफ द पेरेंट न्यूक्लियस इन एएमयू. तो मास ऑफ द पेरेंट न्यूक्लियस के अंदर हम क्या करेंगे कि सबसे पहले जो ये एनर्जी रिलीज हुई, ये एनर्जी क्यों रिलीज हो रही है? बिकॉज मास में चेंज आ रहा है. एक मास टूट रहा है ना, मास टूटेगा तो एनर्जी रिलीज होगी. और ये एनर्जी क्यों रिलीज हो रही है? बिकॉज मास गायब हो जाएगा, मास डिफेक्ट पे काम करते हैं. जो इस एनर्जी को अगर मैं सी स्क्वायर से या इसमें डायरेक्टली 931 से डिवाइड किया गया है, तो आंसर ये क्या आ जाएगा आपके पास? कुछ मास आ जाएगा. अगर मैं एनर्जी को सी स्क्वायर से डिवाइड करूंगा तो मास केजी में आएगा. अगर मैं 931 से डिवाइड करूंगा, मास किस में आएगा? एएमयू में आएगा. किया हुआ है. तो ये जो एनर्जी की वैल्यू है 6.28 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इसको मैंने क्या किया? मैंने कन्वर्ट किया किसमें? एएमयू में. एएमयू की वैल्यू आ गई. मुझे फाइनली क्या निकालना है इसमें? ये एनर्जी का चेंज आ रहा है, एनर्जी चेंज आ रहा है क्योंकि ये पहले एनर्जी थी नहीं, ये एनर्जी बॉम्ब के एक्सप्लोजन के बाद आई. देखो पीछे वाला स्टेप वो मैंने ये नहीं फॉलो किया. मैंने ऐसे बोला है कि एनर्जी इज पी स्क्वायर बाय 2m1 प्लस पी स्क्वायर बाय 2m2. मैंने ये गिवन तो एएमयू में थे, पर मैंने इसको केजी में कन्वर्ट किए, इसको ही मैंने केजी में कन्वर्ट किया है.
तो मेरा आंसर किस में आया, जूल में। फिर मैंने इस जूल को 1.6 इंटू 10 की पावर माइनस 13 से डिवाइड किया तो मेरा आंसर किस में आ गया, मेगा इलेक्ट्रॉन 19 होता है, मेगा का मतलब 13, मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आ गया। इतनी एनर्जी रिलीज होती है, एनर्जी रिलीज क्यों होती है, क्योंकि कहीं ना कहीं मास डिफेक्ट है, ठीक हो गया। तो इसमें अब ये स्टेप लगाया हुआ है कि मुझे इसमें किसकी वैल्यू निकालनी है। देखो जो डेल्टा एम होता है वो होता क्या है, इंडिविजुअल मासेस माइनस मास ऑफ एटम। जो पेरेंट न्यूक्लियस था वो एम था, इसमें पेरेंट न्यूक्लियस का मास निकालना है, विच विल बी इक्वल टू व्हाट, m1 प्लस m2 माइनस डेल्टा एम। तो ये डेल्टा एम कहां से आएगा, ये जो एनर्जी आई मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, इसको डिवाइड कर दो 931 से, ठीक है ना। एनर्जी को 931 से डिवाइड किया तो क्या आ गया, डेल्टा एम आ गया। ये मासेस आपको ऑलरेडी गिवन थे, आंसर आ गया, मास ऑफ पेरेंट न्यूक्लियस निकालना है, एम आ जाएगा, ठीक। आइडिया पता लग रहा है, मतलब एक चीज ये भी पता लग रहा है कि ये क्वेश्चन बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है इस तरीके के क्वेश्चन। हाँ, थोड़ा सा मास में घुमाएगा, कुछ दो तीन चीजों को कंबाइन कर देगा, अदरवाइज